का एयर कूलर है। सिम्फनी ब्रांडेड मेक है, लेकिन जब इसका मोटर बिगड़ता है तो सिम्फनी कंपनी को ऐसा नहीं लग रहा है आपको कि एसएस के स्क्रू देने चाहिए यहाँ पे, ये वाले। अब ये स्क्रू खुल भी नहीं रहे। अब हम क्या करेंगे ये देखना है। ये अगर काटने जाएंगे तो पीवीसी का बॉडी है। ये सिम्फनी को ये सोचना चाहिए यहाँ पे एसएस के स्क्रू देने चाहिए।